क्या हुआ जब अमेरिका को भारत के परमाणु बम की भनक लग गई और कैसे अमेरिका की खुफिया एजेंसी CIA हिल गई थी। दरअसल साल 1998 में जब भारत ने पोखरण में परमाणु परीक्षण किया तब पूरी दुनिया हैरान रह गई, क्योंकि अमेरिका की सबसे ताकतवर खुफिया एजेंसी CIA तक को इसकी भनक नहीं लगी। अमेरिका पहले से ही भारत पर नजर रखे हुए था, क्योंकि 1995 में भारत की एक कोशिश को उसने सैटेलाइट के जरिए पकड़ लिया था। लेकिन इस बार भारत ने ऑपरेशन शक्ति को बेहद गुप्त तरीके से अंजाम दिया। वैज्ञानिकों को आर्मी की वर्दी में रखा गया, सारी गतिविधियां रात में की गईं और दिन में हर निर्माण स्थल को रेत से ढक दिया जाता था ताकि सैटेलाइट कुछ न देख सके। यहाँ तक कि परीक्षण की तारीख को भी बार बार बदला गया ताकि अमेरिका भ्रम में रहे। और आखिरकार 11 मई 1998 को भारत ने 5 परमाणु बम एक साथ फोड़कर दुनिया को चौंका दिया। अमेरिका तब तक कुछ समझ पाता, भारत इतिहास रच चुका था। लेकिन अफसोस आज अब्दुल कलाम जी को कोई